नमस्कार दोस्तों, मेरा नाम अमित शर्मा और आप देख रहे हैं मैड मैकेनिक चैनल। तो आज की वीडियो में आपको बताने वाला हूँ हाइड्रोलिक लिफ्टर के बारे में। इसको HLA भी कहते हैं। HLA जो है आपकी कार का हाइड्रोलिक सिस्टम है, जो कि आपके रॉकर आर्म के थ्रू आपके वाल्व को कंट्रोल करता है कि कितना ओपन होना है और कितना नहीं होना है। आज इस बारे में बताऊंगा। तो चलिए वीडियो शुरू करते हैं। तो सबसे पहले ये जान लेते हैं कि हाइड्रोलिक लिफ्टर काम कैसे करता है। तो इससे ये समझने में आसानी हो जाएगी कि अगर ये ख़राब होते हैं तो क्या क्या प्रॉब्लम ये फेस आपकी गाड़ी में प्रॉब्लम प्रोड्यूस करेंगे और आपको क्या क्या प्रॉब्लम जो है फेस करनी पड़ेगी। तो सबसे पहले जो हाइड्रोलिक लिफ्टर है उसमें स्प्रिंग नॉर्मली हाइड्रोलिक्स जैसे होते हैं वैसा ही होता है। इसका काम क्या है कि ऑयल के फ्लो, जैसे ही आपकी कार का ऑयल पंप काम करता है तो ऑयल जब इसके अंदर से फ्लो होता है तो हाइड्रोलिक लिफ्टर अपना साइज इंक्रीज करते हैं आरपीएम के साथ। इससे क्या होता है कि जो आपका रॉकर है वो आपके वाल्व जो आपका कैम है उसके नज़दीक चला जाता है, जिससे कि वाल्व ज़्यादा ओपन होते हैं और गाड़ी जो है ज़्यादा पावर प्रोड्यूस करती है। अगर ये ख़राब हो जाते हैं तो यहाँ प्रॉब्लम क्या होती है कि जब ये ख़राब होते हैं तो उसके सिम्टम्स क्या होते हैं कि सिम्टम्स ये हैं कि आपकी गाड़ी जो है कट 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 का साउंड प्रोड्यूस करेगी। पावर हायर आरपीएम पे भी ज़्यादा प्रोड्यूस नहीं करेगी। इंजन मिसिंग की प्रॉब्लम आएगी। इंजन कई बार बैकफायर भी करेगा। तो इस तरह की प्रॉब्लम्स जो है आपको फेस करनी पड़ेंगी। तो अब आइडेंटिफाई कैसे करें कि आपका हाइड्रोलिक लिफ्टर जो है वो ख़राब हो रहा है। तो जब आप गाड़ी स्टार्ट करते ही अगर आपको टिक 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 की साउंड अगर आपको आ रही है, मतलब है कि आपका हाइड्रोलिक लिफ्टर जो है वो ख़राब हो गया है या फिर आपके रॉकर भी साथ में ख़राब हो गए हैं। अब वो ख़राब कैसे होते हैं कि कई बार क्या होता है कि जो ग्रीसी स्लज होता है वो उसके अंदर चला जाता है और ऑयल का फ्लो नहीं आता है। तो क्या होता है कि बाकी रॉकर्स में ऑयल का फ्लो आ रहा होता है तो वो अपना साइज़ जो है वो गेन कर लेते हैं, लेकिन बाकी जो है जिनमें ऑयल नहीं आ रहा है वो अपना साइज़ गेन नहीं कर पाते। वो जो उसका पुराना शेप है उसी में वो रहता है, जिससे कि वो ख़राब हो जाते हैं। हाइड्रोलिक लिफ्टर में स्प्रिंग होती है, सील्स होती हैं, क्लिप वगैरह लगी होती है जैसे नॉर्मल होता है। उस हाइड्रोलिक में क्या होता है कि जब स्प्रिंग ख़राब हो जाती है या फिर उसमें कहीं कट आ जाता है तो क्या होता है कि उसमें ऑयल नहीं रुकता। जब स्प्रिंग ख़राब हो जाएगी तो क्या होगा कि आपका हाइड्रोलिक लिफ्टर जो है ना वो बैठ जाएगा। वो पूरी तरह से बैठ जाएगा, फिर वो ऑयल होल्ड नहीं करेगा। जिससे क्या होगा कि जब आप गाड़ी स्टार्ट करेंगे तो एक तो गाड़ी मिसिंग शुरू स्टार्टिंग से ही शुरू करेगी, फिर आपको टिकिंग नॉइज़ आने शुरू होगी, यानी रैटलिंग नॉइज़, टिक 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 की साउंड आएगी। गाड़ी ज़्यादा पावर प्रोड्यूस नहीं करेगी और जब ज़्यादा पावर प्रोड्यूस नहीं करेगी तो गाड़ी जो है आपको हाफ क्लच में भी उठाने में बहुत ज़्यादा प्रॉब्लम आएगी। तो हाइड्रोलिक लिफ्टर जो है अगर वो ख़राब होता है तो बेसिकली 3 या 4 तरह की प्रॉब्लम्स आती हैं। सबसे पहली चीज़ जो है आपको टिकिंग साउंड जो है वो आपको आएगी यहाँ पर। फिर दूसरा है कि इंजन मिसिंग की प्रॉब्लम हो, क्योंकि ज़रूरी नहीं है कि वो सारे जो है एक साथ ख़राब हो। एक आध भी ख़राब होता है तो इंजन मिसिंग की प्रॉब्लम जो है आनी शुरू हो जाती है कि अगर 3 सिलेंडर्स में प्रॉपर एयर जा रही है और एक सिलेंडर में नहीं आ जाए तो वहाँ पे आपको नॉकिंग साउंड भी आने लगेगी और साथ ही साथ मिसिंग की प्रॉब्लम भी आएगी। फिर आपको पावर लॉस होगा, बहुत ज़्यादा पावर लॉस होगा। फिर गाड़ी जो है हाफ क्लच पे उठेंगे, आपको बहुत ज़्यादा एक्सीलेटर देना पड़ेगा तब जाके वो हाफ क्लच पे उठेगी। फिर आपको क्या होगा कि आपकी फ्यूल इकोनॉमी जो है वो भी ख़राब हो जाएगी, क्योंकि अगर एक सिलेंडर में फ्यूल बर्न नहीं होगा तो क्या होगा कि आपका O2 सेंसर सेंस करेगा कि फ्यूल गाड़ी में आ रहा है और ECU को मैसेज करेगा और ECU फ्यूल की सप्लाई को कम कर देगा। जिससे क्या है कि गाड़ी जो पावर प्रोड्यूस नॉर्मली कर देती ये वो भी नहीं करेगी। तो इससे आपकी गाड़ी में फ्यूल का वेस्टेज जो है बढ़ जाएगा। कभी बहुत कम फ्यूल जाएगा, कभी बहुत ज़्यादा फ्यूल आएगा, तो गाड़ी यहाँ पे फ्लक्चुएट भी करेगी, क्योंकि ECU जो है इतना स्मार्ट है कि ये सेंस कर सकता है कि फ्यूल कितना आ रहा है कितना जा रहा है, लेकिन ये सेंस नहीं कर सकता है कि आपके किस सिलेंडर में कितना फ्यूल जा रहा है या फिर कौन से सिलेंडर में फ्यूल बर्न हो रहा है या फिर नहीं हो रहा है। तो इस तरह से आपकी कार का फ्यूल इकोनॉमी जो है वो बिगड़ जाता है थोड़ा सा। और साथ ही साथ जो है, क्योंकि जब इंजन में नॉकिंग साउंड आती है तो उसका असर जो है वाल्व यानी जो आपका हेड है उसके ऊपर भी पड़ता है। और जब प्रॉपर एयर नहीं होती है तब आपके हेड पे बहुत ज़्यादा लोड पड़ना शुरू हो जाता है। कई बार क्या होता है कि ओवर हीटिंग होनी शुरू हो जाती है, क्योंकि प्रॉपर एयर अंदर नहीं आ रही, फ्यूल जा रहा है, बर्न नहीं हो रहा है। तो उसकी वजह से हेड पे या गैस्केट पे भी बहुत ज़्यादा लोड पड़ने लगता है।
और वहाँ से ऑयल लीकेज या कूलेंट लीकेज की प्रॉब्लम जो है वहाँ पर आ जाती है। तो हाइड्रोलिक लिफ्टर को चेक करने का बहुत ही सिंपल तरीका है कि आप हाइड्रोलिक लिफ्टर को लें और उस पर कोई उसको दबा कर देखें। अगर वो दब रहा है मीन्स वो ख़राब हो चुका है, अगर वो बिल्कुल भी नहीं दब रहा है मीन्स वो आपका हाइड्रोलिक लिफ्टर बिल्कुल सही है। क्योंकि वो बहुत ज़्यादा लोड लेने के लिए बनाया जाता है कि अगर वो हायर आरपीएम पे अगर दबना शुरू हो जाएगा मीन्स वो वाल्व को प्रॉपर नहीं खोलेगा, जिससे कि इंजन के अंदर ज़्यादा हवा जाए और अच्छे से पावर प्रोड्यूस करे। फिर आता है कि अगर आपका हाइड्रोलिक लिफ्टर फेल हो जाता है, तो अगर ये फेल होता है तो फेल कब होता है, जब ये इसकी जो स्प्रिंग है या फिर इसमें जो ऑयल है अगर ये ऑयल होल्ड कर नहीं कर पा रहा है बिल्कुल भी, अगर अपने अंदर ऑयल नहीं रोक रहा है मीन्स ये आपका हाइड्रोलिक लिफ्टर है वो बिल्कुल ही ख़राब हो चुका है। जब हाइड्रोलिक लिफ्टर ख़राब हो जाने तब जब आप सेल्फ लेंगे तो इंजन सिर्फ घूमेगा, क्योंकि जो कैम है वो आपके रॉकर से टच नहीं होगा। जब रॉकर से टच नहीं होंगे तो इंजन के अंदर हवा नहीं जाएगी और गाड़ी स्टार्ट नहीं होगी। तो आज की वीडियो में बस इतना ही। अगर वीडियो पसंद आई हो तो लाइक कमेंट और सब्सक्राइब जरूर करिएगा। मिलता है अगली वीडियो में एक नए टॉपिक के साथ।